नमस्कार, मैं विनीता चतुर्वेदी और आप देख रहे हैं एनसी न्यूज़ भारत। इंडो रशियन एजुकेशन समिट 2026 का नई दिल्ली में शुभारंभ हुआ। भारत रूस शैक्षणिक सहयोग को इससे नई मजबूती मिली। जी हां, आपको बता दें कि 28 मई 2026 को आयोजित इस समिट में भारत और रूस के वरिष्ठ प्रतिनिधि, शिक्षाविद, नीति निर्माता और संस्थागत प्रतिनिधि एक मंच पर एकत्रित हुए। रूस एजुकेशन द्वारा आयोजित इस कार्यक्रम को रोस्ट्रोनेट चेस्टवो भारत में रूसी संघ के दूतावास और रशियन हाउस नई दिल्ली का सहयोग प्राप्त हुआ। उद्घाटन सत्र में भारत में रूसी संघ के राजदूत डेनिस एलिपोव, डॉक्टर एलिना रेमिजोवा, डॉक्टर तत्याना सेम्यूनोवा, डॉक्टर पवेल सहित कई प्रमुख रूसी प्रतिनिधियों ने भाग लिया। वहीं भारत की ओर से राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग, एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज, विभिन्न विश्वविद्यालयों और शिक्षा संस्थानों के वरिष्ठ अधिकारियों ने सहभागिता कर शिक्षा, अनुसंधान और नवाचार के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने पर जोर दिया। Мы только начинаем В Дели проходит второй саммит, образовательный саммит Россия-Индия. These days in Delhi, we are conducting second Indo-Russian Education Summit. 35 университетов из Российской Федерации принимают участие, и мы видим большой интерес индийской молодежи к обучению в Российской Федерации, и видим большой интерес к сотрудничеству университетов Индии и России. We have a participation of more than 40 government universities of Russia, and we see more and more students taking interest in getting higher education from Russian universities. Similarly, we saw that many Indian universities are also interested in getting collaboration with Russian universities. И мы уверены, что сегодняшнее, в том числе, мероприятие, вот выставка, на которой вы тоже присутствуете, это будет очень хорошим шагом в развитии отношений, в ускорении образовательного сотрудничества между нашими странами. And this event, particularly this exhibition where the universities can tell about their courses, their programs directly to the students, I think this will boost the relationship between our countries in the educational sphere. Примечательно, что сегодня представлены университеты из разных сфер подготовки кадров. Это и медицинские, и технические, и IT-специальности. Today, the universities which are present here, they present almost all the courses that are available, not only medical, but also technical courses, agricultural courses, IT courses, artificial intelligence courses, and so on. Много университетов с аграрным направлением подготовки. И сейчас это очень важное направление с точки зрения продовольственной безопасности и развития новых цифровых технологий. There are many universities from agricultural background, IT background, and veterinary background, which is required for self-sustenance, not only for India but for Russia because of the current geopolitical situations. And I think these will help boost the relations on a next level.
Российская система образования очень активно развивается, появляются новые современные образовательные программы, новые технологии, и мы сейчас очень современно выглядим в мировом пространстве, очень конкурентно. The Russian education system is evolving, and we are taking newer techniques, and we are in a position to compete with the educational programs or the standards of any country in the world. Да. И, конечно, мы видим большой интерес к сотрудничеству с индийскими университетами, которые тоже очень активно развиваются. And we see a lot of interest in the Indian universities to partner with our Russian universities. These Indian universities also have set very high standards. И сейчас уже, вот вчера и сегодня, заключено очень много соглашений между российскими и индийскими университетами. And during these 2 days, we have seen there are a lot of agreements being signed between Indian and Russian universities. И это, мы уверены, что это придаст очень хороший толчок в нашем сотрудничестве как в образовании, так и в науке, и в технологии. समिट के पहले दिन चिकित्सा शिक्षा, तकनीकी शिक्षा, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, रोबोटिक्स, एरोस्पेस, कृषि, खाद्य सुरक्षा, खेल और सांस्कृतिक आदान प्रदान जैसे विषयों पर विस्तार से पैनल चर्चाएं हुई। इन चर्चाओं में छात्र एवं फैकल्टी एक्सचेंज, संयुक्त अनुसंधान और संस्थागत साझेदारियों को बढ़ावा देने पर विशेष बल दिया गया। रूस एजुकेशन के उपाध्यक्ष एयर मार्शल डॉक्टर पवन कपूर ने कहा कि यह आयोजन भविष्य केंद्रित शैक्षणिक साझेदारियों के नए अवसर खोलेगा, जबकि डॉक्टर एलिना रेमिजोवा ने इसे भारत रूस के मजबूत शैक्षणिक एवं सांस्कृतिक संबंधों का प्रतीक बताया। सकारात्मक संवादों के साथ संपन्न हुए पहले दिन ने दोनों देशों के बीच शैक्षणिक कूटनीति और सहयोग को नई दिशा देने का संदेश दिया। Come to Education Summit 2026। ये बहुत अच्छा मौका है सबको, यूथ को हमारा भारत से यूनिवर्सिटी, रिप्रेजेंटेटिव यूनिवर्सिटी मिलना है, बात करना है, और ये बहुत मौका, ये स्पॉट एडमिशन है और मुझे बहुत खुशी हुई। ये बहुत जो यूथ है इंडिया का आता है और बहुत इंटरेस्ट लेते हैं, और हमारा जो यूनिवर्सिटी हम काम करते हैं, स्टूडेंट्स आज बातचीत करके और पसंद कर लिए यूनिवर्सिटी, तो मेरी उम्मीद है इस साल में ज़्यादा भारत से स्टूडेंट जाएंगे रशिया, मेडिकल प्रोफेशन के लिए, इंजीनियरिंग प्रोफेशन के लिए, अलग अलग स्पेशलिटी है। तो ये बहुत अच्छा मौका है, और ये हमारा समिट हर साल होता है, और इस समिट के बाद हम लोग यूनिवर्सिटी सीधे जाएंगे, और ये जो हमारे जो लेकर लोग आए उसी से बात कर लेंगे, फिर वो फॉलो अप करेंगे, और 2-3 महीने के बाद सितंबर में ये ज्वाइन करेंगी यूनिवर्सिटी, और वो बहुत अच्छा है, और हमारा जो देश की, दोनों देश के लिए ये बहुत अच्छा फ्रेंडशिप, और जो बच्चे आएंगे पढ़ने के लिए एक दूसरे को पहचान लेंगे, और ये बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है। थैंक यू। जय रूस, जय हिंद। एजुकेशन के कोर्स कंप्लीट करने के बाद स्टूडेंट्स यहाँ आएंगे, तो ये देश के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि ये यूनिवर्सिटी यूएसएसआर के टाइम से ही सबका एक्सपीरियंस है, जो बहुत अच्छा एजुकेशन है, और हमारा देश के लिए, इंडिया, भारत के लिए भी, और आगे के लिए जो बैचलर जो कोर्स के बाद फिर आगे के लिए कर सकते हैं, मास्टर के लिए, और आगे जो कोर्सेज भी अवेलेबल है। रशिया में भी काम भी कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही डिमांड है, जो यहाँ से मैन पावर हो जाते, और जो भारत के लोग हैं रूस में काम करते हैं, और रूस की और कोई भी देश में, कोई भी कंट्री में काम कर सकते हैं।